الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن لله ما في السماوات والأرض خبردار بشك الله کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ألا إن وعد الله حق ولكن اکثرهم لا يعلمون خبردار بے شک اللہ کا وعدہ حق ہے لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے. تو اللہ تعالیٰ اس آیت کریمہ میں واضح فرما رہے ہیں کہ یہ زمین و آسمان ہوں یا زمین و آسمان میں موجود ہر مخلوق ہو، ہر چیز ہو، ہر خزانہ ہو، ہر چیز یہ اللہ رب العالمین کی ہے. زمین و آسمان کو اللہ نے پیدا کیا، اللہ کے ہیں، اللہ کی ملکیت ہیں، اللہ کی میراث ہیں. زمین و آسمان کی ہر مخلوق اللہ نے پیدا کیا ہے، وہ اللہ کی ہے، اللہ کا ان کے اوپر قبضہ قدرت ہے. زمین و آسمان میں موجود ہر چیز، ہر خزانہ وہ اللہ کے لیے ہے، اللہ کا ہے، اس پر اللہ کا ہی زور ہے. اگر کوئی چیز کسی کے پاس ہے، کسی مخلوق کے پاس، کسی انسان کے پاس، تو وہ اصل وہ چیز اللہ کی ہے، اصل وہ اللہ کی میراث ہے. ایک انسان اس چیز کو اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کر سکتا ہے، اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق. تو خبردار بے شک اللہ کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے. زمین و آسمان کی ہر چیز اللہ کی ہے، اللہ کی ملک ہے، اللہ کی ملکیت ہے. للہ ملک السماوات والارض، یہ بھی قرآن کریم میں ہے. خبردار بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، یعنی قیامت کا وعدہ، موت آنے کا وعدہ. ہر بندے کو موت آنی ہے، انفرادی طور پر بھی، اجتماعی طور پر بھی موت آنی ہے، اور پوری دنیا اس پر بھی قیامت آ جائے گی. اللہ کا وعدہ سچا ہے. ولیکن اکثرہم لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ جانتے نہیں ہیں کیسے ہوگا، اکثر لوگ اس کی تیاری نہیں کرتے، اس کے مطابق زندگی نہیں گزارتے. پھر صرف قیامت ہی نہیں آنی، ہوا یحیی و یمیت و الیہ ترجعون، وہ زندہ بھی کرتا ہے اور وہ مارتا بھی ہے، اور پھر اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. زندگی پہلی اللہ نے دی، اور پھر جو موت ہے وہ بھی اللہ کے حکم سے آئے گی. کوئی انسان نہ اپنی مرضی سے دنیا میں آیا ہے، نہ اپنی مرضی سے مر سکتا ہے. یہی چیز انسان کے نہایت عاجز ہونے کے لیے، عبد ہونے کے لیے، بندہ ہونے کے لیے کافی ہے. جو انسان اپنی مرضی سے پیدا نہیں ہو سکتا، اپنی مرضی سے مر نہیں سکتا، تو اسے کیا حق ہے کہ وہ تکبر کرے، سرکشی کرے، اللہ کا مقابلہ کرے؟ کوئی حق حاصل نہیں ہے. وہ اللہ وحدہ لا شریک ہے، جو زندہ بھی کرتا ہے اور جو مارتا بھی ہے. یہ زندہ کرنا اور مارنا یہ اللہ کی خاص صفت ہے. جو بھی کہے گا میں زندہ کرتا ہوں یا میں مارتا ہوں، جھوٹ کہے گا، اور وہ گویا کہ اللہ کا مقابلہ کرنے کی کوشش کرے گا. جیسے نمرود نے کہا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بحث و مباحثہ کرتے ہوئے، اس نے یہ بحث و مباحثہ کیوں کیا؟ اللہ کہتے ہیں اس نے یہ بحث و مباحثہ اس لیے کیا کہ اللہ نے اسے بادشاہت دے دی تھی، اللہ نے اسے دنیا کی نعمتیں بہت زیادہ دے دی تھیں، تو وہ متکبر ہو گیا تھا، سرکش ہو گیا تھا. الم تر الی الذی حاج ابراہیم فی ربہ ان آتاہ اللہ الملک، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے نہیں دیکھا اس شخص کو جس نے جھگڑا کیا ابراہیم علیہ السلام سے ان کے رب کے بارے میں؟ کیوں جھگڑا کیا؟ اس لیے کہ ان آتاہ اللہ الملک، کہ اللہ نے اسے بادشاہت دی تھی.
قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّي الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ ابراہیم علیہ السلام نے جب کہا کہ میرا رب تو زندہ کرتا اور مارتا ہے تو وہ بدبخت کہنے لگا قال انا احیی و امیت، وہ کہنے لگا میں بھی زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں، یہ تو اللہ کا مقابلہ ہے، جھوٹ ہے یہ تو. کیا کیا اس نے؟ ایک شخص جو سزائے موت کا قیدی تھا اسے اس نے آزاد کر دیا، میں نے دیکھو اس کو زندہ کر دیا، اور ایک شخص جو بالکل بے گناہ تھا اسے پکڑ کے قتل کر دیا، کہا دیکھو میں نے اسے مار دیا، زندگی موت تو میرے ہاتھ میں بھی ہے، میں بھی زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں. بدبخت نے کیا کیا؟ یعنی جو اللہ کا نظام ہے، اللہ کسی کو زندہ رکھے کسی کو مارے، وہ اللہ کے نظام کو اس نے اپنی طرف منسوب کر دیا. یعنی اب اس نے جس قیدی کو، جو سزائے موت کا قیدی تھا اسے آزاد کر دیا، اس نے کہا دیکھو اس نے تو مرنا تھا، یہ اللہ نے اسے مارنا تھا، میں نے اسے زندہ کر دیا. اس بدبخت کو کیا پتا کہ اللہ نے اسے زندہ رکھنا تھا، یا تو اللہ نے کہیں لکھ کے دیا ہوتا کہ اس کی موت اب آنی ہے اور وہ کہتا میں نے اسے زندہ کر دیا ہے. اور ایک بے گناہ شخص کو پکڑ کر اس نے قتل کر دیا یہ بتانے کے لیے کہ اللہ تو اسے زندہ رکھنا چاہتا تھا، میں نے اسے مار دیا. اس بدبخت کو کیا پتا کہ اللہ ہی اسے مارنا چاہتے تھے. تو اکثر لوگ اس مغالطے کا شکار ہوتے ہیں، اور اس کے پیچھے اصل میں وجہ یہ ہوتی ہے اللہ نے انعامات بہت زیادہ کر دیے ہوتے ہیں، اللہ نے اقتدار دے دیا ہوتا ہے، اللہ نے مال دولت دے دی ہوتی ہے، تکبر آ جاتا ہے، پھر انسان کو سمجھ نہیں آتی، یا سمجھ آتی ہے انسان سمجھنا نہیں چاہتا. وہ کہتا ہے میں کرتا ہوں، اب کوئی ڈاکٹر کہے کہ میں زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں تو کتنا بڑا مغالطہ ہوگا. جو ڈاکٹر یہ بات کہے کہ میں زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں، بھائی تجھے کس نے پیدا کیا ہے اور تجھے موت تیری مرضی سے آئے گی. کوئی بادشاہ کہے، کوئی عہدے دار کہے کہ میں جس کو چاہوں زندہ کروں جس کو چاہوں ماروں، تو وہ زندہ کرنا اور مارنا اللہ کا کام ہے. کوئی بندہ اللہ کے کام کی نسبت اپنی طرف کر لے تو اس سے بڑی بے وقوفی کیا ہو سکتی ہے. سیدنا ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ بدبخت اللہ کے زندہ کرنے اور مارنے کو اس نے اپنی طرف نسبت کر لیا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس پر بحث ہی نہیں کی، اس سے نبی تھے، جلیل القدر پیغمبر رسول تھے، اللہ کے جلیل القدر پیغمبر اور رسول، وہ ظاہری طور پر بھی بہت خوبصورت خوبصیرت اور وہ بڑے عقل مند بھی ہوتے ہیں ہر لحاظ سے. فوراً سمجھ گئے حضرت ابراہیم علیہ السلام، تو کہنے لگے اچھا میرا رب تو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تو مغرب سے نکال کے دیکھا. حضرت ابراہیم نے یہاں یہ نہیں کہا کہ میرا رب سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، تو مشرق سے نکال کے دکھا. اس نے تو فوراً کہنا تھا میں نکال کے دکھاتا ہوں، کل کا سورج مشرق سے نکلے گا میرے حکم سے. بہت سارے لوگ ہیں اللہ کے بنائے ہوئے نظام کی نسبت اپنی طرف کر دیتے ہیں. آج نہایت عاجز حقیر لوگ جن کے پاس تھوڑا سا علم آ جائے، تھوڑا سا اللہ نے جو سسٹم بنایا اس سسٹم کو کچھ سمجھ لیں، تو وہ دعویٰ کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی یہ تو کام ہم کر رہے ہیں، یہ تو کلوننگ ہم کر رہے ہیں، یہ تو فلاں بیماری کا علاج ہم نے دریافت کیا ہے. نہیں، وہ اللہ کا ایک بنایا ہوا نظام ہے، اللہ کے بنائے ہوئے نظام کی اللہ نے ہی انہیں تھوڑی سی سمجھ دے دی، وہ مغالطے کا شکار ہو گئے، جیسے یہ کام تو ہم کر رہے ہیں. کسی جڑی بوٹی کی کوئی خاصیت کسی کو پتہ لگ جائے اور اس سے کوئی بیماری کا علاج ہو جائے، تو کوئی بندہ یہ دعویٰ کرنا شروع کر دے یہ تو میں زندہ کر رہا ہوں، تو کتنی بڑی بے وقوفی ہوگی. بھی پہلے آپ کو اس کا پتہ نہیں تھا، وہ تو اللہ نے آپ کو سجھا دیا، تو سسٹم تو اللہ کا بنایا ہوا ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، حضرت ابراہیم سمجھ گئے کہ یہ اللہ کے کاموں کو کی نسبت اپنی طرف کر کے اس کا کریڈٹ لینا چاہ رہا ہے. حضرت ابراہیم نے فوراً کہا کہ ٹھیک ہے، یہ بحث چھوڑ دی کون زندہ کرتا اور مارتا ہے، کہا کہ اللہ سورج کو مشرق سے نکالتا تو مغرب سے نکال کے دکھا. تو مبہوت رہ گیا، کوئی جواب نہیں تھا اس کے پاس. ورنہ تو انسان اتنا وہ سرکش ہو جاتا ہے، وہ تو یہ کہتا ہے کہ یہ تو بارش پہ میں ہی برساتا ہوں، یہ جو نظام چل رہا ہے نہروں کا اور یہ سارا سسٹم کوئی
किसी को अल्लाह बड़ी बादशाह दे दे तो वो ये दावा करना शुरू कर देता है ये सारा सिस्टम मैं ही तो चला रहा हूँ, ये फसलें और ये बाग और ये नहरें और ये पानी बारिश ये हर चीज़ मेरे हुक्म से तो हो रही है। फिरौन कहता था वनादा फिरौन फी कौमी ही काला या कौमी अलैसली मुल्कु मिस्र व हाज़िहि अलअन्हारु तजरी मिन तहती। फिरौन कहा करता था, फिरौन ने अपनी कौम में आवाज़ लगाई, कहने लगा है मेरी कौम अलैसली मुल्कु मिस्र, क्या मैं मिस्र का बादशाह नहीं हूँ, क्या ये नहरें मेरे हुक्म से नहीं चलती, अफला ताकिलून, क्या तुम अकल नहीं करते, तुम मेरा मुकाबला मूसा से करते हो, अम अना खैरुम मिन हादा अल्लज़ी हुवा महीनुन वला यकादु युबीन, क्या मैं बेहतर हूँ या ये जो महीन है जलील है और ये सही बात भी नहीं कर सकता, वला यअज़ु बिल्लाह। फलौला उल्क़िया अलैहि अस्विरतुन मिन ज़हबिन, इस पर कंगन क्यों नहीं डाले गए, उस ज़माने में बादशाह कंगन पहना करते थे, औ जाअ मअहुल मलाइकतु मुक़्तरिनीन, इसके साथ फरिश्ते क्यों नहीं हैं। तो बहरहाल ये हमेशा से सरकश लोगों का एक तरीक़ेकार ये है कि अल्लाह की चीज़ों की नस्बत अपनी तरफ कर लेते हैं, कई लोग क्या करते हैं वो अपनी तरफ कर लेते हैं, कई लोग क्या करते हैं वो अपने पीरों फ़कीरों की तरफ कर लेते हैं, काम अल्लाह का होता है ये काम तो हमारे पीर फकीर करते हैं, औलाद तो हमारे पीर साहब देते हैं, बेटा तो हमारे पीर साहब देते हैं, भाई अल्लाह ने दिया होता है। तो अल्लाह फरमाते हैं हुवा युहयी व युमीत, अल्लाह हैं जो जिंदा करते हैं और मारते हैं, जिंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है, वह इलैही तुरजाउन, और उसी की तरफ लौट कर जाना है, मरने के बाद सिर्फ मौत नहीं है फिर उसके बाद दोबारा ज़िंदगी भी है जो हकीकी ज़िंदगी है और हमेशा हमेशा की ज़िंदगी है। या अय्युहन नास क़द जाअतकुम मौइज़तुम मिन रब्बिकुम व शिफ़ाउन लिमा फिस्सुदूर व हुदा व रहमतुल लिलमुमिनीन, ऐ लोगो तहकीक आ चुकी तुम्हारे पास नसीहत तुम्हारे रब की तरफ से, व शिफ़ाउन लिमा फिस्सुदूर, और शिफा उसके लिए जो सीनों में है, वहुदन और हिदायत भी है, व रहमतुन और रहमत भी है, लिलमुमिनीन ईमान वालों के लिए। قل بفضل الله وبرحمته, कह दीजिए अल्लाह के फजल पर, وبرحمته और अल्लाह की रहमत पर, فبذلك بس इसी पर, فليفرحوا بس उन्हें खुश होना चाहिए, هو خير مما يجمعون, वो बहुत बेहतर है उससे जो वो जमा करते हैं। يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم, ऐ लोगो तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से मौइज़त आ चुकी है, नसीहत आ चुकी है। इस नसीहत से क्या मुराद है, इस नसीहत से मुराद कुरान करीम है। कुरान करीम से बड़ी नसीहत क्या हो सकती है, कुरान करीम से बड़ी मौइज़त क्या हो सकती है, कुरान करीम से बड़ी तज़किरा क्या हो सकती है, कल्ला इन्नहा तज़किरा, हरगिज़ नहीं, बेशक ये तो एक तज़किरा है, एक नसीहत है। तो अल्लाह एहसान जितलाते हुए फरमा रहे हैं कि ऐ लोगों, अल्लाह का तुम पर एक बहुत बड़ा एहसान है कि तुम पर अल्लाह की तरफ से एक बहुत बड़ी नसीहत आ चुकी है, यानी कुरान, व शिफाउल लिमा फिस्सुदूर, ये अल्लाह की तरफ से एक बहुत बड़ी नसीहत भी है और ये सीने की चीज़ों के लिए शिफा भी है। शिफा है उसके लिए जो सीनों में है, क्या मतलब, यानी सीने की दिल की जो बीमारियाँ हैं, शकूक व शुबहात अगर किसी को पैदा हो जाएं तौहीद के बारे में, रिसालत के बारे में, आखिरत के बारे में, कुरान के बारे में, मुख्तलिफ चीज़ों के बारे में, तो कुरान से वो शकूक व शुबहात दूर हो जाते हैं, कुरान करीम से और कुरान करीम की शरह, कुरान करीम के बयान हदीस मुबारका से। तो इसमें सीने की चीज़ों के लिए शिफा है, यानी रूहानी शिफा, कुरान करीम में रूहानी शिफा है, हमारे जो दिल की बीमारियां हैं, हर किस्म की बीमारियां, वो निफाक हो, वो शिर्क हो, वो बिदात हो, खुराफात हो, शकूक व शुबहात हो, तो कुरान और कुरान के बयान से, कुरान और हदीस से ये चीज़ें दूर हो जाती हैं अगर एक इंसान सही तरीके से इनका इल्म हासिल करें। क्या कुरान करीम में सिर्फ रूहानी बीमारियों की शिफा है, कुरान करीम का असल मौजू हदायत है,
हमारी उखरवी कामयाबी, और उखरवी कामयाबी अगर हो तो दुनिया की कामयाबी उसको मुस्तलजम है, तो आखरत की कामयाबी के साथ दुनिया की कामयाबी भी बोनस के तौर पे मिलती है। कुरान करीम का असल काम हिदायत है, तो असल कुरान करीम रूहानी बीमारियों के लिए शिफा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जिस्मानी बीमारियों के लिए शिफा नहीं है। कुरान करीम तो जिस्मानी बीमारियों के लिए भी शिफा है, लेकिन ये कुरान का असल मौजू नहीं है। कुरान का असल मौजू आखरत, असल मौजू कुरान का है कि इंसान दुनिया में आए हैं तो कामयाब ज़िंदगी गुजारें, और कामयाबी असल क्या है? असल कामयाबी तो आखरत की कामयाबी है। असल कामयाबी अगर हमें पता लग जाए तो हमारे सारे मसले हल हो जाएं। असल कामयाबी आखरत की कामयाबी है। فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ, جو آگ سے بچا لیا گیا جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا۔ دنیا کی کامیابی, دنیا اور دنیا کی حیثیت کیا ہے, وہ تو بونس میں ساتھ مل جاتی ہے, لیکن دنیا اور دنیا کا کوئی مقابلہ نہیں ہے آخرت کے ساتھ۔ وما هذه الحياة الدنيا الا لهو ولعب, اللہ فرماتے ہیں دنیا کی زندگی نہیں ہے مگر کھیل اور تماشا۔ وان الدار الاخرۃ لہی الحیوان, آخرت کا گھر اصل زندگی تو وہ ہے۔ لو کانوا یعلمون, کاش کے لوگ اس بات کو جان لے, اصل تو آخرت ہے اور آخرت کے لیے تگدو کرنی چاہیے۔ دنیا کی تو حیثیت نہیں ہے آخرت کے مقابلے میں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے, آپ لیٹے ہوئے تھے تو اٹھے تو صحابہ کرام کو نظر آئے, جسم مبارک پر نشان پڑ گئے ہیں, سادہ سب آپ کا رہن سہن, اور تو صحابہ کرام بڑا پریشان ہوئے, عرض کرنے لگے اے اللہ کے رسول, ہم آپ کے لیے کوئی اچھے بستر کا انتظام نہ کر دیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ مجھے تمہاری اس دنیا سے کیا تعلق ہے, میں تو اس دنیا میں ایک مسافر کی طرح ہوں۔ جیسے کوئی بندہ وہ کہیں جا رہا ہے, اپنے منزل کی طرف جانا چاہتا ہے, رستے میں درخت کے نیچے اس نے تھوڑا سا آرام کر لیا, تھوڑا سا سستا لیا۔ ایک انسان رستے میں آرام کرنے کے لیے بہت زیادہ کوئی عالیشان کسی کمرے کا اور کسی عالیشان بستر کا انتظام نہیں کرتا, وہ ایک عارضی وقتی طور پہ اس کو آرام کرنا تھا, اس نے آرام کیا, اب وہ اپنے منزل کی طرف جا رہا ہے آخرت۔ تو کامیابی تو آخرت کی کامیابی ہے, ساری تگودو تو آخرت کے لیے ہے, دنیا کی تو حیثیت ہی نہیں آخرت کے مقابلے میں۔ اگر دنیا کی حیثیت ہوتی تو اللہ دنیا کے لیے بھی تگودو کرنے کا ہمیں کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ تو آخرت کی بات کرتے ہیں, جنت کی بات کرتے ہیں, جہنم سے ڈرنے کی بات کرتے ہیں۔ وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ, نیکیوں میں سبقت لے جاؤ۔ فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ, اللہ کی طرف دوڑو۔ دنیا کی تو اللہ مقابلہ کرنے کی بات ہی نہیں کرتے, کیونکہ دنیا کی کوئی حیثیت نہیں ہے آخرت کے مقابلے میں۔ مچھر کے پر کے برابر حیثیت نہیں ہے دنیا کی۔ اللہ فرماتے ہیں کہ دنیا کی چونکہ حیثیت نہیں ہے, ایک کافر دنیا کے اندر کوئی شکر عیش و عشرت کر بھی لے, پوری زندگی اگر وہ عیش و عشرت کی گزار لے, تو ان نعمتوں کی کیا حیثیت ہے؟ کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اگر آخرت تباہ ہے تو دنیا کی نعمتوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ متاع قلیل ثم مأواهم جہنم وبئس المہاد, یہ آیت کریمہ ہمیشہ ذہن میں رکھیں۔ کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ کسی کو بھی اس سے, کوئی نبی ہو ولی ہو, کسی کو اس سے مفر نہیں ہے۔ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, تمہیں تمہارے اعمال کا پورا بدلہ قیامت کے دن دیا جائے گا۔ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ, جو آگ سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا۔ وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور, دنیا کی زندگی تو دھوکہ ہی دھوکہ ہے اور کچھ نہیں ہے۔ کوئی انسان اس کو سمجھ لے, یعنی آخرت اس کی کامیاب ہے, آخرت کے ساتھ دنیا کی کامیابی لازمی ہے۔ دنیا تو ساتھ بونس میں مل جاتی ہے,
जब तक लोग इसको समझते रहे और इस हकीकत पर ईमान रखते रहे, दुनिया में लोग गालिब रहे मुसलमान, और जब मुसलमानों के अंदर दुनिया की मोहब्बत आ गई, मौत को नापसंद करने लगे, तो मुसलमान जलील होकर रह गए दुनिया के अंदर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक वक्त आएगा कि लोग तुम पर ऐसे टूट पड़ेंगे जैसे खाने पर बहुत सारे लोग टूट पड़ते हैं। साहबा किराम ने अर्ज किया, हम उसको थोड़े होंगे। साहबा किराम ने अपने दौर के मुताबिक बात की, अपने दौर में साहबा किराम बहुत थोड़े थे, उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ा, लेकिन अल्लाह ने फिर मदद की मुसलमानों की। तो साहबा किराम ने अर्ज किया, हम थोड़े होंगे, इस वजह से लोग हमारे साथ ये सलूक करेंगे मुसलमानों के साथ। आपने फरमाया, तुम बहुत ज़्यादा हो गए, लेकिन तुम्हारी हैसियत जैसे सैलाब के ऊपर खसो खशाक होता है, फोस होता है। साहबा किराम ने अर्ज़ किया कि वजह क्या है? किल्लत भी वजह नहीं है, और क्या वजह हो सकती है? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलवहन, वहन उसकी वजह है। वहन क्या है? आपने खुद वजाहत फरमाई, हुब्बुद दुनिया व कराहियतुल मौत, कि दुनिया की मोहब्बत और मौत को नापसंद करना, ये असल बीमारी है जिसकी वजह से अगर कोई शख्स दुनिया में लग जाए वो जलील हो जाते हैं। असल चीज़ क्या है? सहाबा किराम, एक सहाबी गए रुस्तम के दरबार में, मुकालमा हुआ आपस में, तो वो यानी कहने लगा कि तुम लोगों को क्या है, तुम तो खाना बदोश थे, अब तुम लोग जो हैं वो रूम और फारिस पर चढ़ दौड़े हो। तो मुकालमा हुआ, उसमें ये बात भी हुई कि वो सहाबी ने अर्ज़ की, सहाबी ने कहा कि हमारे लिए तो शहादत वो तुम्हारी ज़िंदगी से बेहतर है, तुम जिंदा रहने के लिए लड़ते हो, हम तो अल्लाह के यहाँ कामयाबी के लिए लड़ते हैं, और उसमें हमारी जान भी चली जाए तो हमारे लिए तो बहुत बड़ा एज़ाज़ है। बहरहाल बात दूर निकल रही है, तो असल चीज़ है आखिरत, और आखिरत में इंसान कामयाब हो जाए उसके लिए रूहानी बीमारियों का इलाज की इंसान को ज़रूरत है, तो वो कुरान में रूहानी बीमारियों का इलाज है। जिस्मानी बीमारियों की तो हैसियत कोई नहीं है, कुरान में उनका भी इलाज है। यहाँ तो रूहानी बीमारियों का जिक्र है, सीने का जिक्र है कि सीने के लिए कुरान शिफा है। कुरान करीम की दीगर आयात में बिलउमूम जिक्र हुआ है, वनुनज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह फरमाते हैं, हम कुरान की वो आयतें उतारते हैं कि जिनमें शिफा भी है और रहमत भी है मुमिनीन के लिए। यहाँ तो रूहानी के साथ भी इसको ख़ास नहीं किया, दिल की बीमारियों के साथ भी इसको ख़ास नहीं किया, बिलउमूम ज़िक्र किया है। असल तो रूहानी बीमारियां हैं, जिस्मानी बीमारियां वो बितबा आ जाती हैं इसके अंदर। सूरह हामिम सजदा में अल्लाह फरमाते हैं, कुल हुवल्लज़ीना आमनु हुदन व शिफा, कह दो कि ये ईमान वालों के लिए हिदायत भी है और शिफा भी है। यहाँ भी बिलउमूम ज़िक्र हुआ, कुरान करीम में जिस्मानी बीमारियों की शिफा भी है, दिल की बीमारियां चाहे ज़ाहरी बीमारियां हों उसकी भी शिफा है। कोई बंदा इस ईमान के साथ और यकीन के साथ कुरान पढ़े तो अल्लाह का हुक्म होगा तो शिफा हासिल होगी। सांप के काटे का इलाज सहाबा किराम ने कुरान से किया, सही बुखारी की हदीस है। सूरह फातिहा पढ़कर सांप के काटे का इलाज हुआ, मशहूर हदीस है। वो एक सरदार का इलाज किया सहाबा किराम ने दम करके, तो फिर वो सहाबा किराम को बकरियाँ दी गईं, तो वो सहाबा किराम ने कहा हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछेंगे फिर तकसीम करेंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये तुम बकरियां लो और इसमें मेरा हिस्सा भी रखो। तो कुरान में सूरह फातिहा में कुरान की आयात में रूहानी बीमारियों की जिस्मानी बीमारियों की शिफा है, लेकिन शर्त क्या है? शर्त है ईमान हो और यकीन हो। तुम यहाँ भी अल्लाह ने मोमिनीन का जिक्र किया, ऐ लोगों तुम पर अल्लाह की तरफ से नसीहत आ चुकी तुम्हारे रब की तरफ से, जो जो सीने की बीमारियों के लिए शिफा भी है और वो हिदायत भी है और वो रहमत भी है, लेकिन ये सब चीज़ें किसके लिए हैं? कुरान नसीहत है, कुरान शिफा है, सीने की बीमारियों की हिदायत है, रहमत है, किसके लिए? ईमान वालों के लिए। और जो मैंने अभी आपके सामने दूसरी आयात रखी हैं उन सब में ईमान की शर्त है। वनुनज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन, हम कुरान की आयात नाजिल करते हैं जिनमें शिफा भी है, रूहानी भी, जिस्मानी भी, और रहमत भी है ईमान वालों के लिए। काफिरों का जहाँ तक मामला है, वला यजीदु ज़ालिमीन इल्ला खसारा, काफिरों को तो कुरान खसारे में बढ़ा देता है।
सूरह हामिम सजदा, कुल हुवा लिल्लज़ीना आमनू हुदा व शिफा, कह दीजिए ये कुरान ईमान वालों के लिए हिदायत भी है और शिफा भी है। ईमान ईमान शर्त है। कुरान से बड़ी हिदायत क्या होगी? कुरान से बड़ी हिदायत कोई नहीं है, लेकिन आप देखिए कि कुरान से हिदायत जिसको अल्लाह चाहते हैं उसको मिलती है, ईमान वालों को, और जो काफिर हैं वो तो इसी कुरान से गुमराह होते हैं, बल्कि गुमराह ज्यादा होते हैं। युज़िल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा, अल्लाह इस कुरान के जरिए बहुत से लोगों को गुमराह करते हैं और बहुत से लोगों को इस कुरान के जरिए हिदायत देते हैं। गुमराही का जिक्र पहले हुआ है। जो बंदा भी कुरान को पढ़ेगा एतराज के लिए, नक्स निकालने के लिए, गलत इरादे के साथ, उसे क्या हिदायत हासिल होनी है? उसे गुमराही जलालत ही मिलनी है। एक काफिर कुरान करीम को पढ़े तो शिफा तो नहीं मिलेगी, खसारा ही बढ़ेगा, रूहानी जिस्मानी अमराज में इजाफा ही होगा। हाँ, ईमान वालों को के लिए नसीहत भी है, शिफा भी है, हिदायत भी है, रहमत भी है, सब कुछ है। जिसका जितना ईमान है उसको उतनी हिदायत, उतनी शिफा, उतनी रहमत, उतनी हिदायत मिलेगी, जिसका जितना यकीन है। ये कुरान करीम में तो अल्लाह ने इतनी तासीर रख दी है, इतना असर रख दिया है, ये पहाड़ पर उतर जाए तो पहाड़ रेजा रेजा हो जाए, हम पर असर क्यों नहीं होता? हमारा ईमान नहीं है। जिनका ईमान होता है उन्होंने इसका असर होते भी देखा है, और अल्लाह दिखाते हैं। लो अनज़लना हाज़ल कुरआन अला जबलिन लरअयतहु ख़ाशिअन मुतसद्दिअन मिन ख़शयतिल्लाह, हमारा ईमान है कि नहीं? इन आयात पे होता है ऐसे। ईमान जरूरी है उसके लिए, यकीन जरूरी है। अल्लाह फरमाते हैं कि कुरान इतना बड़ा मौजज़ा है, इतना बड़ा मौजज़ा है कि अगर इसके ज़रिए मुर्दों को ज़िंदा, अगर किसी मौजज़े के ज़रिए मुर्दों को ज़िंदा करना मुमकिन हो तो कुरान के ज़रिए मुमकिन है। अगर कोई ऐसी किताब हो जिसके ज़रिए जिस सफ़र लंबा तय हो जाए, रास्ते सिमट जाएं, अगर ये मुमकिन है कुरान के ज़रिए मुमकिन है। अगर कोई बंदा ये कहे कि पहाड़ को यहाँ से यहाँ कर दिया जाए, ये कुरान के ज़रिए मुमकिन है। कुरान तो बहुत अजीम किताब है। वलो अन कुरान सुय्यरत बिहिल जिबाल अव कुत्तियत बिहिल अर्ज़ अव कुल्लिमा बिहिल मौता, अगर कुरान के ज़रिए पहाड़ों को चला दिया जाए, अगर फासले तय कर दिए जाएँ लंबे लंबे, मुर्दों से कलाम किया जाए, लोग फिर भी ईमान नहीं लाएंगे। कुरान से ये मौजज़े भी हो सकते हैं। ये बाद मुफस्सिरीन ने शायद की तफसीर की, अगर किसी किताब से ये मौजज़े दिखाए जा सकें तो कुरान से बिलौला ये मौजज़े दिखाए जा सकते हैं। कुरान अल्लाह का कलाम है और इससे बड़ी नेमत कोई नहीं है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि ऐ लोगों, लोगों को मुखातिब किया है, ईमान वाले हों या काफिर हों, तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से नसीहत आ चुकी, शिफा आ चुकी, जो सीने की बीमारियों के लिए शिफा है, हिदायत है और रहमत है, लेकिन ईमान वालों के लिए। इसका मतलब यह नहीं है कि ईमान वाले ही ये चीज़ें इससे हासिल कर सकते हैं, नहीं। एक बंदा अगर काफिर होते होते अगर वो यकीन के साथ, ईमान के साथ या नसीहत हासिल करने के लिए कुरान को पढ़ेगा, उसे भी हिदायत हासिल हो जाएगी, उसे भी शिफा हासिल हो जाएगी, उसे भी रहमत मिल जाएगी। कुरान करीम में ये मौजू कई जगह ज़िक्र हुआ है और मैंने इस मौजू इसकी कई दफ़ा वजाहत भी की है। कुरान करीम कई जगह पर कुरान को सब लोगों के लिए हिदायत करार देता है, सब लोगों के लिए बयान करार देता है, सब लोगों के लिए अल्लाह का इनाम करार देता है, लेकिन कुरान करीम ही कई जगह कुरान करीम को ईमान वालों के लिए हिदायत करार देता है, ईमान वालों के लिए रहमत करार देता है। तो क्या कंट्राडिक्शन है ये कुरान की आयात में? कंट्राडिक्शन नहीं है। कुरान में सबके लिए भी हिदायत है, ईमान वालों के लिए भी, काफरों के लिए भी, और कुरान में सिर्फ ईमान वालों के लिए भी हिदायत है, दोनों किस्म की आयात है। मतलब क्या है? मतलब ये है
एक आयत करीमा में इब्तिदा की बात है और एक आयत करीमा में इंतहा की बात है, नतीजे की बात है। यानी कुरान करीम से अगर एक काफिर भी रहमत हासिल करना चाहे, एक काफिर भी हिदायत हासिल करना चाहे, तो कुरान करीम हिदायत दे सकता है, कुरान करीम से रहनुमाई मिल सकती है। कोई अगर खुलूस दिल से पढ़े तो, साफ दिल के साथ पढ़े तो, कितने कुफार हैं जो सिर्फ कुरान सुन के मुसलमान हुए, हमारे सामने सैकड़ों मिसालें हैं। कितने सहाबा किराम हैं सिर्फ कुरान सुन के मुसलमान हुए, उस दौर की मिसालें छोड़िए, आज के दौर में ऐसी मिसालें, सिर्फ कुरान सुन के लोग मुसलमान हुए। कोई सच्चे दिल के साथ, कल्बे सलीम के साथ सुने तो सही। कितने लोग हैं जिन्होंने 9/11 के बाद इस्लाम के बारे में जानना चाहा सच्चे दिल के साथ, उनके वहमो गुमान में भी नहीं था और अल्लाह ने उन्हें हिदायत दी, इसी कुरान के ज़रिए हिदायत दी। तो इस माने में कुरान सबके लिए हिदायत है, सबके लिए शिफा है, सबके लिए रहमत है। शर्त यह है कोई खुलूस दिल से पढ़े। तो बाज़ आयात में अल्लाह फरमाते हैं कि हुदल लिन्नास, ये सब लोगों के लिए हिदायत है। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहि अल-क़ुरआन हुदल लिन्नास, ये सब लोगों के लिए हिदायत है। कुरान सब लोगों के लिए हिदायत है कि सब लोगों को इससे हिदायत मिल सकती है कोई खुलूस दिल से पढ़े तो। लेकिन जिन आयात में अल्लाह फरमाते हैं ईमान वालों के लिए, उससे मुराद यानी जो नतीजे के अतबार से जो मोमिन है, जिसका कल्बे सलीम है, उसे हिदायत मिलेगी। वरना मुसलमानों के घर में पैदा होने वाले और मुसलमान लोग, उन्हें भी कुरान करीम से कोई फ़ायदा नहीं हो पाता, अल्लाह माफ़ करे। तो बहरहाल कुरान करीम के अंदर अल्लाह ने बहुत तासीर रखी है, बहुत असर रखा है, अल्लाह की सबसे बड़ी नेमत है। लेकिन हम अगर इस नेमत की नाशुक्री करें तो ये हमारा कसूर है। अल्लाह क्या फरमाते हैं, कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिहि फबिज़ालिका फ़ल्यफ़रहू। वअलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सर, इस आयत से कुछ लोग ये नतीजा भी निकालते हैं कि कुरान से जो काबीज़ है वो बना के अगर लटकाया जाए तो वो भी शिफा के उसूल में मौन साबित होते हैं। नुमान साहब, यानी कुरान करीम में, जी जी आइए, कुरान करीम में शिफा ही शिफा है और कुरान करीम में हिदायत ही हिदायत है, यही बात हो रही है। तो ये हिदायत किस चीज़ में है, कुरान करीम की तालीमात में है ना। तो कुरान करीम की तालीमात और कुरान करीम में गौर व फिक्र और तदब्बुर, ये असल है। अल्लाह ने कुरान क्यों नाजिल किया, अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं किताबुन अनज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियतदब्बरु आयाती। अल्लाह ने बाबरकत किताब नाजिल की है ताकि लोग इस आयतों में तदब्बुर करें। कुरान का असल मकसद तदब्बुर है। जो कुरान से तदब्बुर ना करे, अल्लाह कहते हैं कि क्या तुम्हारे दिलों में ताले लग चुके हैं। अफला यतदब्बरून अल-कुरान अम अला कुलूबिन अक़फालुहा। असल है कुरान का तदब्बुर और कुरान से नसीहत हासिल करना। तो हर किस्म का इलाज होगा, रूहानी भी, जिस्मानी भी। लेकिन कुरान की इतनी बड़ी बरकत है कि तदब्बुर के अलावा सिर्फ़ कुरान पढ़ने से भी बरकतें हासिल हो जाती, क्योंकि कुरान अल्लाह का कलाम है। सिर्फ कुरान पढ़ने से, बग़ैर तदब्बुर के पढ़ने से 10 नेकियां मिलती हैं, बग़ैर तदब्बुर के पढ़ने से। तदब्बुर के साथ पढ़ने से कितनी नेकियां मिलती हैं उसका शुमार कितार ही नहीं है। मैं जो आपके सामने चीज़ वाज़े करना चाहता हूँ वो ये वाज़े करना चाहता हूँ कि असल चीज़ है कुरान का तदब्बुर। असल कुरान की फ़वाद तदब्बुर से हासिल होते हैं। लेकिन कुरान इतना बड़ा अल्लाह का इनाम है कि अगर कोई सिर्फ़ कुरान करीम को पढ़ ही ले, तिलावत कर ले तदब्बुर के बग़ैर भी, फिर भी बहुत सारी बरकतें हासिल हो जाती हैं। लेकिन ये कुरान का असल मकसद नहीं है। अगर एक इंसान कुरान को तदब्बुर से पढ़े, फिर भी इंसान को शिफा और रहमत और हिदायत मिलती है। अगर एक इंसान कुरान को तदब्बुर के बग़ैर तलावत करके पढ़े, उसके अपनी फजीलतें हैं, उसका अपना सवाब है। जो असल ख़राबी है, जो आज हम मुसलमानों में सिरायत कर गई है, वो कुरान को ना हम पढ़ते हैं ज़ाहरी तौर पर, ना तदब्बुर करते हैं। कुरान को हम रख लेते हैं अपने घरों में ताकचों पर, या हमने वो कुरान के तावीज़ बना बना कर हम वो लटका लेते हैं, कुरान करीम के लोहे कुरानी, सूरह यासीन और फलां। और मैं कहता हूँ कि बरकत उनसे भी हासिल हो जाती है, लेकिन अगर हम अमल ना करें कुरान करीम में, हमारा सारा अमल कुरान के ख़िलाफ़ हो और हम अपनी सारी तवज्जो बस कुरान करीम के तावीज़ों पर लगा लेंगे, तो तबाही ही तबाही है। हाँ, अगर आप कुरान पढ़ते हैं, कुरान में तदब्बुर करते हैं, कुरान की तिलावत करते हैं, तो ये चीज़ें भी फ़ायदा दे सकती हैं।
कुरान के अंदर अल्लाह ने बहुत तासीर रखी है, और वैसे जो कुरान पढ़ता हो उसको इन ज़ाहिरी चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं होती। ये ज़ाहिरी चीज़ों की ज़रूरत उनको होती जिन्होंने कुरान करीम को पढ़ना नहीं है, बस शादियों पे बेटियों को उन्होंने गुजारना होता है कुरान के साए से, बाकी पूरी शादियों के अंदर नाच गाना हो रहा होता है, बस उन्होंने कुरान के साए में गुजारना होता है और हम समझते हैं कि उससे बरकत हासिल होगी। इसकी मिसाल आप ऐसे समझें जैसे डॉक्टर नुस्खा लिख के दे कि इस नुस्खे पर अमल करो, और हम उस नुस्खे को तावीज़ बनाकर गले में लटका लें और हम समझें कि जी उससे हमें शिफा हासिल हो जाएगी। वह आप अक्लमंद हैं, आपको पता है कितनी कुछ शिफा हासिल होगी, लेकिन कुरान की तासीर तो इतनी ज़्यादा है कोई बंदा कुरान पर अमल करता हो तो ये चीज़ें भी फ़ायदा मंद साबित हो जाती हैं। लेकिन हमारा मसला तो ये है कि हम तो कुरान करीम के ख़िलाफ़ चलते हैं, सरी कुरान की तौहीन करते हैं हम, और फिर हम कहते हैं कि जी हमें कुरान की तावीज़ों से और इन चीज़ों से बरकत हासिल हो जाएगी। रुब क़ारिइन लिल्क़ुरआनी वल्क़ुरआनु यलअनुहु, ये तो तावीज़ की बात है। कई ऐसे कारी हैं कुरान को पढ़ने वाले, कुरान को पढ़ रहे होते हैं कुरान उन पर लानत कर रहा होता है। क्या मतलब? मतलब ये है कि कुरान करीम में तदब्बुर नहीं कर रहे होते, कुरान करीम को पढ़ रहे होते हैं, कुरान भी पढ़ता है एक इंसान झूठ भी बोलता है, और कुरान में है अला लानत फनजा लानत अल्लाह अलल काज़िबीन, कुरान भी पढ़ते हैं और अल्लाह की नाफरमानियाँ भी करते हैं, और कुरान करीम में अल्लाह की नाफरमानियों पर वईद है। तो असल चीज़ कुरान का असल मकसद कुरान में तदब्बुर करना, कुरान को पढ़ना, उसे हम पढ़ें ना तदब्बुर ना करें और हम बस तावीज़ों वाला काम लें तो फिर वही हालत होगी जो आज हमारी मुसलमानों की है वलियाज़ बिल्ला। अल्लाह फरमाते हैं कुल बिफ़ज़लिल्लाहि व बिरहमतिही, कह दीजिए अल्लाह के फ़ज़ल और अल्लाह की रहमत, फ़बी ज़ालिका बस इसी पर, फल यफ़रहू बस चाहिए कि लोग खुश हों, लोगों को अल्लाह के फ़ज़ल अल्लाह की रहमत पर खुश होना चाहिए, इन्हीं चीज़ों पर खुश होना चाहिए, बाकी चीज़ों पर नहीं खुश होना चाहिए, दुनियावी चीज़ों पर, माल व दौलत पर, बैंक बैलेंस पर, ज़ाहिरी नेमतों पर, इन चीज़ों पर हम खुश होते हैं, इन पर नहीं खुश होना चाहिए। अल्लाह फरमाते हैं लोगों को अल्लाह के फ़ज़ल और अल्लाह की रहमत ही पर खुश होना चाहिए, हसर का अंदाज़ है, फ़बी ज़ालिका फ़ल यफ़रहू, इसी पर लोगों को खुश होना चाहिए। क्या है अल्लाह का फ़ज़ल अल्लाह की रहमत? जिसकी पिछली आयत में बात हुई, कुरान, अल्लाह की तरफ से हिदायत, जो सबसे बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की, उस पर लोगों को खुश होना चाहिए। अल्लाह फरमाते हैं ये कुरान और ये अल्लाह की हिदायत, ये ज़्यादा बेहतर है उससे जो लोग जमा करते हैं, यानी माल, जो माल दौलत और जिसको लोग आज उन्होंने माबूद बनाया हुआ है और लोग उसके ग़ुलाम बने हुए हैं, तो उस माल दौलत को जमा करने से ये कुरान जो अल्लाह का फ़ज़ल अल्लाह की रहमत है, इस पर लोगों को खुश होना चाहिए, यानी अल्लाह की इस नेमत को हासिल करके इंसान को खुश होना चाहिए। क्या मतलब अल्लाह की इस नेमत पर इंसान को खुश होना चाहिए? इंसान उस नेमत पर खुश होता है इंसान कि जिस नेमत को वो इस्तेमाल करता है और उस नेमत का शुक्रिया अदा करता है, फिर इंसान खुश हो कि मुझे अल्लाह ने कितनी बड़ी नेमत दी है। ये है इस आयत करीमा का मफहूम। हम इस पर खुश होते रहें कि अल्लाह ताला ने हमें, हम पर कुरान नाजिल किया है, इस उम्मत पर अल्लाह ने कुरान नाजिल किया है, हम पढ़ें ना कुरान को, कुरान पर अमल ना करें, और हम खुश होते रहें कि देखो जी यहूदों नसारा पर कुरान जैसी किताब तो नहीं उतरी, ये अल्लाह ने, ये किताब अल्लाह ने हम पर उतारी है, और हम खुश होते रहें, पीछे बैठ जाओ, और हम खुश होते रहें, ये गलत अंदाज की खुशी है। खुशी क्या है? आपको अगर कोई चीज़ मिलती है तो आप उस चीज़ को इस्तेमाल करें, कोई तोहफ़ा मिले आप उसे इस्तेमाल करें और फिर खुश हों, तो ये है असल खुशी। इससे पता लगता है कि अल्लाह के फ़ज़ल और अल्लाह के इनाम पर हमें खुश होना चाहिए। अल्लाह हम पर ये रूहानी फ़ज़ल करें कुरान की सूरत में या दीगर अल्लाह के इनामात हों, इंसान को अल्लाह के इनामात पर खुश होना चाहिए। यहाँ से बाद लोग इस्तदलाल करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना और आपकी विलादत तय्यबा, विलादत मुबारका, ये अल्लाह के बहुत बड़ा इनाम है तो हमें इस पर खुश होना चाहिए। वो इससे ईद मिलाद और इस किस्म की चीज़ें साबित करते हैं। पहली बात तो ये है कि ये आयत करीमा कुरान के बारे में, इसका असल मफहूम वो है जो मैंने आपके सामने वाज़ह कर दिया कि मुसलमानों को कुरान और कुरान पढ़कर और कुरान जैसी नेमत से फ़ायदा उठाकर मुसलमानों को खुश होना चाहिए, अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए, दुनिया भी संवर जाएगी, आखिरत भी संवर जाएगी, असल मफहूम है।
बाकी इस आयत करीमा से ये इस्तेदलाल करना कि अल्लाह की और नेमतें जो हैं उन पर भी खुश होना चाहिए, ये इस्तेदलाल भी हो सकता है। अगरचे ये आयत करीमा ख़ास कुरान के बारे में है, लेकिन अगर इसको आम रखा जाए तो फिर भी ठीक है, वो भी माना लिया जा सकता है। अल्लाह की जो नेमत है इंसान को उस नेमत को इस्तेमाल करना चाहिए अल्लाह के हुक्म के मुताबिक। अल्लाह के बताए हुए, अल्लाह किसी को माल दें तो इंसान आगे से जो है वो मुंह बना ले, अल्लाह ने मुझे माल क्यों दिया है। अल्लाह किसी को सेहत जैसी नेमत दे, अल्लाह किसी को कोई नेमत दे, तो इंसान को उन नेमतों पर खुश होना चाहिए। ये आयत करीमा असल कुरान के बारे में, आप इसको अगर आम रखें तो अल्लाह की नेमत पर खुश होना चाहिए और अल्लाह का शुक्रगुजार होना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आना ये बहुत बड़ी अल्लाह की नेमत है, बहुत बड़ा अल्लाह का इनाम है। इससे ये इस्तदलाल भी किया जा सकता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की खुशी हर मुसलमान को होनी चाहिए। कौन, मैं तो कहता हूँ वो बंदा मुसलमान ही नहीं है जिसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनने की खुशी ना हो। खुश होना चाहिए। सवाल ये है, जैसे मैंने भी जिक्र किया, खुश कैसे होना चाहिए? अल्लाह के बताए हुए तरीके के मुताबिक। अगर एक मुसलमान को नबी सल्लम के आने की खुशी नहीं है और आपके नबी बनने की खुशी नहीं है, वो तो मुसलमान ही नहीं है। हर मुसलमान को नबी सल्लम की दुनिया में आने की और नबी बनने की खुशी है, लेकिन उस खुशी को सेलिब्रेट करना ये बहुत बड़ी इबादत है, ये बहुत बड़ी नेकी है। और नेकी खुद साख्ता नहीं होती, नेकी वो होती है कि जिसको जिसका तरीका अल्लाह मुतय्यन करते हैं। मसलन अल्लाह ने हमें नमाज का हुक्म दिया, तो अब नमाज एक बंदा अपनी मर्जी से पढ़ना शुरू कर दे, फजर की नमाज की दो रकतों की बजाय चार फर्ज पढ़ना शुरू कर दे, तो क्या सवाब मिलेगा? कोई सवाब नहीं मिलेगा, गुनाह मिलेगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदा होने की, आपके नबी बनने की खुशी अगर हमें मनानी है तो उस तरीके से मनाएं जिस तरीके से अल्लाह ने हुक्म दिया, जिस तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुशी मनाई अपने पैदा होने की, अपने नबी बनने की, जिस तरीके से सहाबा किराम ने मनाई। और वो किस तरह मनाई आप सबको पता है। आपसे सवाल हुआ कि आप सोमवार को रोज़ा रखते हैं, तो आपने फरमाया मैं सोमवार को इसलिए रोज़ा रखता हूँ कि मैं इस दिन पैदा हुआ और इस दिन मुझ पर वही नाजिल हुई, फी ही वलीतु व फी ही उन्ज़िला अलैया। मैं इस सही मुस्लिम की रवायत है, सही हदीस है। आप अपने पैदा होने की खुशी में और अपने नबी बनने की खुशी में आप हर सोमवार को रोज़ा रखते थे, साल में 52 मरतबा रोज़ा रखते थे आप। तो अगर हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की, आपके नबी बनने की खुशी मनानी है और हमें खुशी है और हर मुसलमान को होनी चाहिए, हमें उस खुशी को उस तरह मनाना है जिस तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मनाया, सहाबा किराम ने मनाया, हम कहें नहीं वो तो हमने काम नहीं करना, ये खुशी तो मनाना मुश्किल काम है, हम तो हल्ला गुल्ला करेंगे, हम तो ये करेंगे और वो करेंगे और साल में एक दफ़ा मनाएंगे, और जो साल में एक दफ़ा नहीं मनाएगा उसको हम कहेंगे कि ये गुस्ताख हैं और ये फलाँ हैं और ये फलाँ हैं, शैतान के अलावा सारी खुशियाँ मना रहे हैं। अल्लाह माफ़ करे, आपने तो साल में एक दफ़ा खुशी, एक दफ़ा साल में एक दफ़ा एक दिन मुकर्रर कर दिया, उस तरह जिस तरह ये गैरों ने बहुत सारी चीज़ों के दिन मुकर्रर कर रखे हैं, ये मदर डे है, ये फादर डे है, ये फलाँ डे है, ये फलाँ डे है, वो आपने उस तरह का एक दिन मुकर्रर किया गैरों की नकाली में, जिस तरह वो अपने नबी की पैदाइश की खुशी मनाते हैं क्रिसमस के अंदाज में, वो भी तय नहीं है। हज़रत ईसा की पैदाइश का दिन तो वो भी तय नहीं है, उन्होंने भी गलत सलत अपना दिन मनाया हुआ है और वो उसको मनाते हैं, और उनकी नकाली में हम जी वो हमसे ज़्यादा हज़रत ईसा से मोहब्बत करते हैं, हम भी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते हैं, उनकी नकाली में हमने भी साल में एक दिन मनाना शुरू कर दिया, और जो नहीं मनाते उन पर फतवा लगाना शुरू कर दिया, और हमें यह अंदाज़ा नहीं हो रहा कि फतवे की जद कहाँ कहाँ पड़ती है। शैतान के अलावा सारे खुशियाँ मना रहे हैं, भाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ये खुशी नहीं मनाई जिस अंदाज से आप मनाना चाहते हैं। अबू बकर सिद्दीक ने, उमर फारूक ने, उस्मान गनी ने, सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने, सहाबा किराम ने, ताबीई निज़ाम ने, आइम्मा किराम ने 400 साल तक, 500 साल तक तो ये खुशी नहीं मनाई गई जिस अंदाज से आप मनाते हैं। सबसे पहले शिया हज़रात ने शुरू की है। तो अल्लाह के फजल, अल्लाह की रहमत पर खुश होना चाहिए, अल्लाह का शुक्रिया अदा करना चाहिए, और अल्लाह का शुक्रिया उस तरह अदा होता है जिस तरह अल्लाह ने बताया है। यह आयत करीम असल में कुरान के बारे में है, और इससे कुरान मुराद है, और कुरान और कुरान अल्लाह की नेमत, ये सबसे बड़ी अल्लाह की नेमत, अल्लाह का फजल है, इस पर खुश होना चाहिए। उसकी खुशी क्या है, इसको पढ़ा जाए, इस पर अमल किया जाए, फिर अल्लाह का शुक्रिया अदा किया जाए, अल्लाह ने हमें इतनी बड़ी नेमत दी है। यहूद कहते थे कि अगर ये कुरान
और इस कुरान में एक आयत है कि अल्लाह ने तुम पर तुम्हारा दीन मुकम्मल कर दिया, अगर ये आयत हम पर उतर जाती है हम उसे ईद का दिन बना लेते। कुरान इतनी बड़ी नेमत है, सबसे बड़ी नेमत, ऐसे बड़ी नेमत कोई नहीं है। قُلْ أَرَأَيْتُمْ مَا أَنزَلَ اللَّهُ لَكُمْ مِنْ رِزْقٍ فَجَعَلْتُمْ مِنْهُ حَرَامًا وَحَلَالًا, कह दीजिए أَرَأَيْتُمْ, क्या तुमने देखा, क्या तुमने गौर किया, مَا أَنزَلَ اللَّهُ لَكُمْ مِنْ رِزْقٍ, जो नाजिल किया अल्लाह ने तुम्हारे लिए रिज्क, فَجَعَلْتُمْ مِنْهُ حَرَامًا وَحَلَالًا, तो तुमने बना लिया उससे हराम और हलाल। قُلْ أَللَّهُ أَذِنَ لَكُمْ, कह दीजिए क्या अल्लाह ने इजाज़त दी तुम्हें ये हलाल और हराम करार देने की, अम अल्लाह तफ्तरून, या अल्लाह पर तुम इफ्तरा करते हो, या अल्लाह पर तुम झूठ बांधते हो। यानी अल्लाह फरमाते हैं कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़रा इन कुफार से कहें, इनको ज़रा दावत दें कि ज़रा गौर करो कि रिज्क अल्लाह ने नाजिल किया, यानी दुनिया को अल्लाह ने पैदा किया, इस दुनिया के अंदर इंसान को, मखलूक को अल्लाह ने पैदा किया, उस मखलूक के लिए रिज्क अल्लाह ने पैदा किया, अल्लाह ने उतारा। जब अल्लाह ने दुनिया बनाई, अल्लाह ने इंसान को बनाया, रिज्क अल्लाह ने उतारा, तो अल्लाह बताएंगे हलाल क्या है, हराम क्या है। किसी इंसान के पास वो इख्तियार नहीं है कि इंसान के कि ये चीज़ हलाल है, ये चीज़ हराम है, वे इंसान के पास क्या इख्तियार है। ये तो ऐसे ही है कि जैसे इंसान कहे कि मुझे अल्लाह ने पैदा नहीं किया, मैं अपनी मर्ज़ी से ज़िंदगी गुजारूँगा, ये रिज्क अल्लाह ने नाजिल नहीं किया, मैंने तो अपने ज़ोर बाजू से हासिल किया है, मैं अपनी मर्ज़ी से जिसे हलाल समझूंगा हलाल करार दूंगा, जिसे हराम समझूंगा हराम करार दूंगा। इंसान के पास, मखलूक के पास कोई इस किस्म का इख्तियार नहीं है। जब अल्लाह ने नाजिल किया है रिज़्क़ को, तो अल्लाह का इख्तियार है कि अल्लाह हलाल करें कि हराम करें। तो अल्लाह फरमाते हैं ऐ नबी सल्लम, आप इन मुशरिकीन से कहें रिज़्क़ अल्लाह ने नाजिल किया है, हलाल हराम तुम बनाते हो। जानवरों में किसी को बहीरा करार दे दिया, ये हराम है ये हम नहीं खा सकते, साइबा, वसीला, हाम, मुख्तलिफ सूरतें थीं। अगर एक ऊँटनी की के हाँ मादा ऊँटनी पैदा हो, दोबारा मादा ऊँटनी पैदा हो, अब ये वसीला है। अगर एक नर जानवर के से अगर 10 बच्चे पैदा हो जाएं, अब वो हाम बन गया है, फलां चीज़ बहीरा है, फलां चीज़ साहिबा है, फलां चीज़ अगर बच्चा ज़िंदा पैदा हो तो सब उसे खा सकते हैं, अगर मुर्दा तो सब मर्द खा सकते हैं इस जानवर का, और अगर बच्चा मुर्दा पैदा हो तो सब खा सकते हैं। इस किस्म की कुछ चीज़ें अरब लोगों ने बना रखी थी अपने यहाँ। कुछ जानवरों की पुश्तों पर सवारी करना उन्होंने हराम कर रखा था, ये बुतों के नाम वक्फ हैं, इन पर सवारी नहीं हो सकती। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं नबी सल्लम, आप इनसे कह दीजिए कि ज़रा गौर करो, जो अल्लाह ने नाजिल किया है रिज्क, तुम उससे उसमें हलाल और हराम करार देते हो। कुल अल्लाह अज़ीज़ लकुम, कह दीजिए क्या अल्लाह ने तुम्हें इजाज़त दी है कि तुम हलाल करो या हराम करो, या तुम अल्लाह पे झूठ बांधते हो, या अल्लाह पर इफ्तरा है, कोई अपनी मर्ज़ी से किसी चीज़ को हलाल करे हराम करे। अल्लाह की हलाल करदा चीज़ को हराम करना, अल्लाह की हराम करदा चीज़ को हलाल करना, शराब, सूअर, इसको हलाल करना गुनाह है, तो अल्लाह की हलाल करदा चीज़ को हराम करना भी उतना ही बड़ा गुनाह है। ये अल्लाह पर इफ्तरा है, शिर्क के बराबर जुर्म है।